यस, मैं बात कर रहा हूँ 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की। गाइस, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो इसको जरूर एंड तक देखिएगा। Hello guys, what's up? Today's video is going to be very interesting because in today's video we are going to learn about a futuristic technology and this video is going to be in Hindi. इस वीडियो में हम एक ऐसी टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहे हैं जो कि फ्यूचर में हमारे घर में एक हाउस होल्ड बेसिक मशीन की तरह अवेलेबल होगी। यस, मैं बात कर रहा हूँ 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की। बहुत दिन से सोच रहा था कि घर के लिए कोई एक खूबसूरत सी चीज बनाया जाए, तो मैंने सोचा एक लैंप बनाया जाए जिसमें एक लाइट हो, एलईडी लाइटनिंग हो, जो कि बहुत ही खूबसूरत सा हो। गाइस, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो इसको जरूर एंड तक देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन बहुत ही मस्ती करता है उसे हिट करिएगा और कमेंट करके जरूर बताना कि ये वीडियो कैसे लगा। चलिए बिना किसी देरी के एम्बिशियस एबी में आपका स्वागत है। सो गाइस, वेलकम बैक। 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी बनती जा रही है क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही है कि हम अपने आइडियाज को एनहांस कर पा रहे हैं, एक्सप्लोर कर पा रहे हैं। आप जो भी बनाना चाहते हो उस आइडिया को आप प्रिसाइजली एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की मदद से डिजाइन कर पाओगे और वो कंप्यूटर एडेड डिजाइन को आप 3D प्रिंटर की मदद से प्रिंट कर पाओगे। तो 3D प्रिंटर एक ऐसा मशीन होता है जो कि कंप्यूटर से लिए हुए इंस्ट्रक्शन को सिस्टमैटिकली फॉलो करता है। 3D प्रिंटर में सेट ऑफ मोटर्स होते हैं, कंट्रोल सिस्टम, कंट्रोल बोर्ड होता है जो कि मोटर्स को इतना प्रिसाइजली कंट्रोल करता है कि वो प्लास्टिक को पिघलाकर लेयर पर लेयर डालते जाते हैं, जिसके कारण वो ऑब्जेक्ट लेयर बाय लेयर प्लास्टिक पिघल कर सॉलिडिफाइड हो जाता है, यानी एक ऑब्जेक्ट की शक्ल ले लेता है, एक 3D डिजाइन एक ऑब्जेक्ट बन जाता है। दैट ऑब्जेक्ट कम्स टू लाइफ। तो गाइस, आप समझ चुके होंगे कि ये 3D प्रिंटर जो प्रिंट करता है तो लेयर बाय लेयर ऑब्जेक्ट बनाता रहता है, जिसके कारण वेस्टेज कम होता है। वन टाइम में जब ऑब्जेक्ट बनता है तो उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, कॉम्प्लेक्स मॉडल्स बनाया जा सकता है जिसके अंदर हम रीच नहीं हो सकते, यानी जनरली हम उसके अंदर वर्क करना मुश्किल होता है, डिफिकल्ट होता है पार्ट्स करे बिना। तो उसको सॉलिडिफाइड यानी सिंगल प्रिंट में, यानी एक ही दफा में वन गो में आप बना सकते हो। तो गाइज, आप समझ चुके होंगे कि 3D प्रिंटर आखिर वर्क कैसे करता है। इसके प्रिसाइज एक्शन का कारण है इसका स्टेपर मोटर। ये जो स्टेपर मोटर्स होती हैं, ये स्टेपर मोटर्स XYZ एक्सिस को कंट्रोल करती हैं और इनकी खास बात ये है, ये आम मोटर की तरह वर्क नहीं करती, ये मोटर स्टेप्स में वर्क करती है। बहुत ही माइनर स्टेप्स में पॉजिटिव एंड नेगेटिव डायरेक्शंस में इसका मूवमेंट होता है और लगभग टॉर्क भी अच्छा होता है। और जब आप स्पीड की अचीवमेंट देखोगे तो हैरान हो जाओगे। गाइस, जब हम स्पीड की बात करते हैं तो मैकेनिकल प्रॉब्लम्स की वजह से क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, जैसे कि मशीन का वबल होना और मोटर्स का इनर्शिया। ये बेस जो यानी प्लेट जो होती है, इसको बेड बोलते हैं, ये हॉट होती है। ये हॉट प्लेट का जब मूव होना, यानी वाई एक्सिस है, ये जब मूव होती है तो इनर्शिया के कारण इसमें वबल होना बनता है। इस टेक्निकलिटीज के ऊपर अगर हम बात करते रह जाएंगे तो एक रात निकल जाएगी। उससे बेहतर है कि हम 3D प्रिंटिंग को एंजॉय करते हैं। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ आपको टाइम लैप्स पसंद आया होगा। ये वही 3D प्रिंटेड लैंप है जिसको हमने बनाया है और ये बहुत ही खूबसूरत है।
और इस 3D प्रिंटेड लैम्प में जब हम LEDs डालेंगे और रात में इसका ऑब्जर्वेशन करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा। गाइस, मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। इस 3D प्रिंटेड ऑब्जेक्ट डिजाइनिंग और ये भी समझेंगे कि एक प्रिंटेड ऑब्जेक्ट में हमें क्या देखना चाहिए। एक प्रिंटेड ऑब्जेक्ट की स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी, लेयर्स वगैरह सारी टेक्निकलिटीज के बारे में हम अगली वीडियो में बात करेंगे, जो कि 3D प्रिंटिंग की सीरीज वीडियो होगी। और अगली आने वाली वीडियो हमारी एक RC एरोप्लेन पर होने वाली है। जी हाँ, एक रिमोट कंट्रोल एरोप्लेन के बारे में हम बात करेंगे, उसे कैसे बनाया जा सकता है और उसके इलेक्ट्रॉनिक्स क्या होती हैं। तो बिल्कुल सी बेसिक वीडियो आने वाली है। तो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। स्टे ट्यून्ड टू माय चैनल एम्बिशियस AB।